कैल्शियम की बहुत ज़्यादा कमी हो, उठने बैठने के वक्त हड्डियों में से आवाज़ आती हो, तो आज मैं आपको एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा बताने वाला हूँ कि इंशाअल्लाह ताला सिर्फ 5 हफ्तों में कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी और उठने बैठने के वक्त हड्डियों में से जो आवाज़ आती है वो भी ख़त्म हो जाएगी। आपको क्या करना है, आधा कप सेब का जूस लेना है और आधा कप चुकंदर यानी बीट रूट का जूस लेना है और आधा चम्मच अदरक पीसकर इन दोनों के अंदर मिलाना है और उसके बाद पी लेना है सुबह के वक्त। ये 5 हफ्ते लगातार हर दिन करते रहें, इंशाअल्लाह ताला कैल्शियम की कमी मुकम्मल तौर पर दूर हो जाएगी और हड्डियों में से जो आवाज़ आती है वो भी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर किसी